بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاكبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة اللهم أذنتني في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وغموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقتي بلاك قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبروا تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيد كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيما وغناك عنه قضيم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إنا عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجب منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا
وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجنا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن نبطع عني عتبت بجهل عليك ولعل الذي أبطع عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا ربي إنك تدعوني فولي عنك وتتحبب إلي فأتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي الطول عليك فلم يمنعك ذلك من رحمتي والإحسان إلي وتفضلي علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح خالق الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمي بعد علمي والحمد لله على عفوي بعد قدرتي والحمد لله على طول أناتي في غضبي وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وكرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ضمير يعارضه قهر بعزتي العزاء وتواضع لعظمتي العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وعناصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد اغتفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا واذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد السائل ولا يخيب آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين
والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك العالمين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيتي ترعد السماء وسكانها وتنجف الأرض وعمارها وتموج البغار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم صل على علي أمير المؤمنين واصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدتي نساء العالمين وصل على صبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة اللهم صل على ولي أمرك القائم المؤمل
والعدل المتوى وحفوا بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعل ودايا على كتابك والقائم بدينك استخلفوا في الأرض كما استخلفت الذين من قبلي مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفي أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أذن به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفيا بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهلها وتزل بها النفاق وأهلها وتجعلنا في غاب من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا والتق به فتقنا وكثر به قلتنا واعزز به ذلتنا واغني به عائلنا واقضي بي عن مغرمنا واجبر بي فقرنا وسد بي قلتنا ويسر بي عسرنا وبيض بي وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا واعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا واعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف بي صدورنا وأذيب بي غير قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك
فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتضاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وعنا على ذلك بفتح منك تعجل وبضر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجلل وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. मातमी फिजाए है आंसुओं का तूफ़ा है, मातमी फिजाए है आंसुओं का तूफ़ा है, दस्तके अजल सुनकर जिंदगी हिरासा है, हर तरफ उदासी है, हर निगाह वीरा है, और मस्जिदे कूफा और मस्जिदे कूफा फर्त गम से लरजा है, मातमी फिजाए है, आज गिर गया होगा फिर गिलाफ काबे से, बह रहा है खून पे हम शाह के अमामे से, जख्म फर्क है दर का, जख्म फर्क है दर का, अब खुदा ने गहबा है, मातमी फिजाए है, जख्म इतना कारी है चल न पाओगे मौला, घर भी जल्द जाना है, आ गए गिली माँ का, दर पे मुंतजे ज़ैनब, दर पे मुंतज़िर ज़ैनब, मुज़तरो परेशान है, मातमी फिजाए है, फिक्र करबला में गुम है अली सरे बिस्तर,
गालिबन निगाहों में है कोई तहे खंजर, देख कर सुए अब्बास, देख कर सुए अब्बास, चश्म शाह गिर या है, मातमी फिजाए है। इतरते पयंबर पर साजिशों के घेरे हैं, बुझ गया चिराग आखिर हर तरफ अंधेरा है, चंद गाम परेशान है, चंद गाम पर शाहिद करबला का मैदान है, मातमी फिजाए है, आंसुओं का तूफा है, मातमी फिजाए है। اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا بالقاسم محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، اللهم صل على محمد وعلى محمد، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. أمير المؤمنين قائد الغر المعجلين إمام المتقين يعصب الدين حضرت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب کی شب ضربت کے عنوان سے یہ مجلس مؤمنین مؤمنات سن رہے ہیں. موضوع جیسا کہ آپ کے علم میں یقیناً آ گیا ہوگا کہ امیر المومنین اور توحید موضوع رکھا گیا ہے، اور جو بعد والی مجلس آئے گی اس میں امیر المومنین اور رسالت یعنی رسول خدا اور امیر المومنین، اور پھر خود اس کے بعد جو موضوع ہے وہ خود ذات امیر المومنین، کس طرح سے امیر المومنین نے اپنے اور اپنے چاہنے والوں کے بارے میں گفتگو کی ہے، اور کس طرح سے اپنے چاہنے والوں کو مخاطب کیا ہے. آیت جو آپ کے سرنامہ کلام میں پیش کی گئی وہ آیت قل اللہ ثم ذرہم فی خوضہم یلعبون، کہ حبیب ان سے کہہ دو خدا اللہ، اور پھر ان کو چھوڑ دو کہ یہ اپنے خوض میں، یلعبون یعنی مصروف رہیں، یلعبون کا لفظی معنی ہے کھیل کود میں مصروف رہیں، یعنی پروردگار عالم بے وقت جان رہا ہے ان لوگوں کو کہ جو نبی کریم کی آواز پر لبیک نہ کہیں،
तवज्जो से ना सुने, कान ना धरें, उनको परवरदिगार आलम नहायत ही मजम्मत आमेज़ लहजे में उनका जिक्र करा, फी खौज़हिम यलअबून, यानी छोड़ दो इनको, ये अपने खेल तमाशों में मसरूफ़ रहें। इसी तरह से फी तुगयानहिम यअमहून भी कुरान में आया है, यानी अपनी हद से बढ़ गए ये और समझते हैं कि हम परवरदिगार आलम को नीचा दिखाएंगे, दिखा सकते हैं रसूल को, रसूल के नेक बंदों को, नेक चाहने वालों को, औलिया कराम को, आम मासूमीन को, जो औलिया हैं मासूमीन के रसूल खुदा के, उनको। तो परवरदिगार ने फरमाया कि छोड़ दो इनको, फ़ी तुगयानहिम यअमहून, कि ये इसी तरह से नाबीना रहें, गुमराह रहें, कुछ ना सुझाई दें इनको, और ये अपनी तुगयान जो हद से बढ़ गए उसके अंदर ये डूबे रहें, इनको छोड़ दो। तो अब यहाँ से जो मौजू आपके सामने रखा गया, तौहीद और ज़ात पर, तौहीद और ज़ात अमीन मोमिनीन या अमीन मोमिनीन और तौहीद, तो यहाँ पर गुफ्तगू, ज़ाहिर सी बात है कि फिर मौला कायनात ने तौहीद पर गुफ्तगू फरमाई, और इस गुफ्तगू के लिए अमीन मोमिनीन के लफ्ज़ और नाम मुबारक का इंतखाब क्यों किया गया? तौहीद में ऐसा मसला क्या है कि जिसको अली इब्न अबी तालिब के नाम के साथ जोड़ा जाए या रसूलुल्लाह के नाम के साथ? और अगर तौहीद पर गुफ्तगू है तो फिर हम रसूलुल्लाह के साथ, हमने ये उनवान क्यों करार नहीं दिया कि रसूल खुदा और तौहीद, नबी करीम और तौहीद? क्योंकि मौला कायनात के पास जो कुछ है वह रसूलुल्लाह से लिया हुआ है, तो उसकी वजह यह है कि हम ये साबित करना चाहते हैं उस हदीस की रोशनी में कि अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा, मैं हिकमत का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा, मेरे पास जो इल्म है, अब ये मेरे अल्फाज हैं, वली इब्न अबी तालिब के पास है, अल्लमनी रसूलुल्लाह अल्फा बाबिन यनफतह मिन कुल्ले बाबिन अल्फा बाबिन, रसूलुल्लाह ने मुझे हज़ार दरवाज़े मुझे सिखाए इल्म के, और हर दरवाज़े में से हज़ार दरवाज़े निकलते थे, वो तमाम की तमाम चीज़ें रसूल खुदा अमीन मोमिनीन अगर ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि अना नुक्ता तहत अलबा, कि जो किताबों में मौजूद है ये जुमला, या वो जुमला जो इब्न अब्बास से जनाब अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि जब बिस्मिल्लाह की तफसीर शुरू की, सूरह फातिहा की, और बिस्मिल्लाह के इब्तदाई अल्फाज और हरूफ पर गुफ्तगू जारी थी, यहाँ तक कि फजर का वक्त नज़दीक आ गया, तो मौला कायनात का ये जुमला भी हमको किताबों में मिलता है कि लौ ज़ादनल्लैल लज़िदनाक, अगर रात हमको मोहलत देती तो हम मज़ीद तफसीर बयान करते। किस चीज़ की मज़ीद तफसीर? सूरह हम ख़त्म नहीं होती, यानी जो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के इब्तदाई हरूफ हैं बिस्मिल्लाह के, उसकी तफसीर हम मज़ीद बयान करते तुमसे। तो ये वाक़ हमको मिलता है, तो मतलब क्या है कहने का? मतलब ये है कि जब हम, और माना और मकसद ये है कि जब हम अमीर मोमिनीन को तौहीद के साथ जोड़ते हैं, तो दर हकीकत हम, इस जुमले पर गौर फरमाइएगा, हम अमीरुल मोमिनीन को अमीर ज़ात अमीर मोमिनीन के बारे में ये बताने की कोशिश करते हैं कि अगर इल्म तौहीद सही तरीके से पाएंगे आप, तो अली इब्न अबी तालिब से मिलेगा। सवाल अपनी जगह पर है कि रसूल खुदा से क्यों नहीं मिलेगा? तो हम ये कहना चाहते हैं कि रसूल खुदा का वो इल्म जो अली इब्न अबी तालिब के पास आया, कमालात वजूदी रसूल खुदा, रसूल खुदा के वजूद में जितने कमालात हैं वो अमीरुल मोमिनीन की ज़ात से मुनक्किस होंगे, अली इब्न अबी तालिब की ज़ात के ज़रिए हमको समझ में आएंगे कमालात रसूल खुदा। यानी आसान लफ्ज़ों में अपने बच्चे बच्चियों के लिए, अगर कोई बेहतरीन शागिर्द हो, अपने किसी उस्ताद से उसने कोई इल्म लिया हो और उस शागिर्द वो तमाम उलूम दिखाए, तो हम कहेंगे पहले आप इस शागिर्द को देख लीजिए, फिर उसके बाद उसके उस्ताद की अजमत के मोतरफ़ होंगे। तो ये सिलसिला है, यहाँ पर उसी उस मौके पर बावजूद इसके कि रसूल खुदा नफ़ से रसूल जनाब अमीरुल मोमिनीन, बावजूद इसके कि मन इंदहु इल्मुल किताब है, बावजूद इसके कि वयतलू शाहिदुम मिन्हु है, कि वो गवाह हैं जो रसूल खुदा के पीछे पीछे आते हैं, बावजूद इसके कि अली कुरान के साथ हैं, कुरान अली के साथ हैं, अली इब्न अबी तालिब हक के साथ हैं, हक अली के साथ हैं, परवरदाए मकतब रसूलुल्लाह हैं। यानी अगर इंसानों को बग़ैर फ़िरक़े की कैद के, फ़िरक़ों की कैद से को बालाए ताक रखते हुए अगर रसूल खुदा की शख्सियत का नज़ारा करना है, अगर रसूल खुदा की शख्सियत और वजूद की बरकतों को देखना है, तो अली इब्न अबी तालिब के बग़ैर आप रसूल खुदा की शख्सियत को नहीं समझ सकते। बुलंदी और रिफ़त रसूल खुदा का आपको उस वक्त अंदाज़ा होगा जब मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन के जुमलात, फरामीन, इरशादात को आप देखें। अगर नहजुल बलागा में ये जुमला हमको मिल रहा है कि मैं रसूल खुदा के साथ हिरा में जाता था, वलम यजमा बैतुन, और किसी घर में इकट्ठे नहीं होते थे लोग सिवाय रसूल खुदा मेरे और जनाब खदीजा के, यानी ये तीन हस्तियाँ थीं, और
रसूल खुदा जब गार हरा में जाते थे तो मुझे लेकर जाते थे और अपना चबाया हुआ लुकमा मेरे दहन में डालते थे। तो ये तमाम की तमाम चीज़ें, तो यहाँ पर नफ्स रसूल होने के साथ साथ परवरदाए रसूल खुदा भी हैं। अगर आलम गैब में देखा जाए और आलम ज़र में, आलम बाला में देखा जाए, आलम अरवाह में देखा जाए, तो वहाँ पर ये दोनों एक नूर के हिस्से थे। इनको अलग किया गया, अलहदा किया गया, एक हिस्सा सुल्ब अब्दुल्ला में आया, एक हिस्सा सुल्ब अब्दुल मुत्तलिब में आया। सिवाय नबुव्वत के अमीर मोमिनीन के पास तमाम कमालात रसूल खुदा के हैं। तो अब जो जो कमाल भी ज़ात अमीर मोमिनीन में होगा, चाहे मरहब और अंतर और अमर इब्न अब्दवद को शिकस्त देते वक्त या दरवाज़ा खैबर को हाथों पर बुलंद करते वक्त, हिजरत की रात बिस्तर पर सोते वक्त, बहादुरी के तमाम जौहर दिखाते वक्त, ये तमाम की तमाम चीज़ें रसूल खुदा की ज़ात की तस्वीर हैं। रसूल खुदा का इरशाद, इन्नहुम मिन्नी व अना मिन्हुम, मैं इससे हूँ ये मुझसे है। अगर ये बात समझ ली तो अब हम चलें तौहीद की तरफ। और तौहीद के बारे में अगर हम गुफ्तगू करें तो ये जो मैंने आयत आपके सामने पढ़ी, बातें बहुत सारी हैं जाहिर सी बात है, और मैं मुकर्रर वक्त में ख़त्म करने की कोशिश करूँगा, लिहाजा अगर मैं बड़ी सूरत के साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ तो मुझे आप लोग माफ़ कीजिएगा, और मसाइब की मंजिल भी है। तो देखिए, छोड़ दो इनको, फी खौज़िहिम यलअबून, ये अपने खेल तमाशों में मसरूफ़ रहें। और फिर दुनियावी ज़िंदगी को ज़रा समझिए आप, कि दुनियावी ज़िंदगी के बारे में परवरदिगार आलम क्या फरमा रहा है, कि देखो ये जो दुनियावी ज़िंदगी है, ये हयात दुनियावी है, लाइबुन वलहवुन, ये खेल तमाशा है, लगवियात है, इसमें सब शराब है, धोखा है, हकीकत यहाँ पर नहीं है। और देखो लद्दारुल आखरतो, और आखरत का जो घर है, आलम उखबा जो है, खैरुल लिल्लज़ीना यत्तकून, जो साहिबान तकवा है उनके लिए वो बेहतर है। अफला तअक्लून, क्या तुम लोग अक्ल नहीं रखते। और फरमाया कि देखो, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनियावी ज़िंदगी सिवाय धोखे के कुछ नहीं है। तो अब ये जो सिलसिला है, वह इन्नद्दार अलआखिरत लहियल हैवान लव कानू यअलमून, आखिरत का घर वो है असली हयात, यहाँ इस दुनिया में हकीकी हयात नहीं है, हयात वहाँ पर है। क्यों हयात वहाँ पर है? एक इशारे से खिसाल सदूक की रिवायत से मदद लेते हुए, कि इस दुनिया में मौत का तसव्वुर है, एक वजूद, एक मुतनफ़िस ज़ी नफ्स और ज़ी नफ़स जो सांस लेती है, रूह जो जिस्म और जो अरवाह सांस लेती हैं, जिंदा हैं, लिविंग थिंग्स हैं, जानदार चीज़ें हैं, उनके बारे में मौत का तसव्वुर है। यहाँ से ख़त्म होकर दूसरे दुनिया में चली जाती हैं, यहाँ से जब दूर हो जाती हैं तो उनको मौत आ जाती है, यानी मौत का एक तसव्वुर यहाँ पर है, लेकिन दार आखरत में, दार उखबा में जो कुछ है सिवाय ज़िंदगी के कुछ नहीं है। अहले जहन्नम भी हमेशा वहाँ रहेंगे, अहले जन्नत भी हमेशा वहाँ रहेंगे। कुछ लोग हो सकता है कि बिल्कुल मिलता है कि जहन्नम से निकाल कर शफात के बाद आ जाएँ, कुछ सालों तक सज़ा भुगतने के बाद, कि आज़नल्लाह व आज़रनल्लाह बिहक आइमतुल मासूमीन, कि इंशाअल्लाह ताला हम सब शफात के मुस्तहिक ठहरे, उस मरहले से बहुत पहले इंशाअल्लाह हम शफात के मुस्तहिक ठहरे बहक के आबरू अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम इंशाअल्लाह। तो वहाँ पर मौत का कोई तसव्वुर नहीं है। परवरदिगार आलम ने जो कहा, ये दुनिया धोखा है, शराब है, खेल तमाशा है, क्यों कहा? क्योंकि यहाँ जो चीज़ दिख रही होती है वो वैसी नहीं होती है। शराब एम बकई अतिन या सुबह जमान उमा, जो कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया, सहरा में भटकता हुआ शख्स दूर से शराब को देखता है, का शराब एम बकई अतिन, सहरा में देखता है कि ये शराब है, समझता है पानी है, भागता हुआ जाता है, दौड़ता हुआ, वहाँ पर शराब होता है गर्मी के और हिद्दत और तपिश की वजह से, गोया के लगता है कि पानी है। और कभी कभी पानी हो भी सकता है, लेकिन हमेशा पानी नहीं होता। लिहाजा ये दुनिया धोखा है। क्या मतलब धोखा है? यहाँ जो चीज़ जिस तरह से नज़र आती है, ज़रूरी नहीं है कि वो उसी तरह से हो। परवरदिगार आलम ने पर्दा डाला हुआ है दुनिया में। वह इन्नद्दार अलआखिरत लहियल हयवान लव कानू यअलमून, हकीकी हयात वो दुनिया है जो इस दुनिया के बाद आएगी, अगर ये लोग जाने। और देखो, लद्दार अलआखिरत खैरुल लिल्लज़ीन यत्तकून अफला तअक़िलून, आखिरत का घर उनके लिए सबसे अच्छा है, बेहतरीन है, कि जो साहिबान तकवा, क्या तुम लोग अक्ल से काम नहीं लेते। तो ईज़ान गिरामी, बस अब मैं मज़ीद इससे ज़्यादा मुकदमात और तमहीद को नहीं पेश करूँगा। ये दुनिया धोखा है, कुरान कह रहा है, शराब है, खेल तमाशा है, जो चीज़ जैसी है वैसी नज़र नहीं आ रही है। हत्ता ये कि जो शख्स आपको मुसलसल रातों को जाग जाग के इबादत करता हुआ दिखाई दे, दिन को रोज़ा रख के सदक़ात और खैरात करे, खुदा उससे कबूल करे, लेकिन हर वो चीज़ जो आपको जिस तरह से नज़र आ रही होती है वो उस तरह से ज़रूरी नहीं है कि हो। लिहाजा ये दुनिया दार गुरूर है, यानी क्या मतलब दार गुरूर है? धोखा देने वाली जगह है। मगरूर को क्यों कहते हैं? बहुत गुरूर है इनके अंदर, क्योंकि उन्हें अपने शक्ल सूरत पर, शख्सियत पर, ओहदे पर, पैसे पर, जिस इलाके में रहते हैं, महंगी गाड़ी पर, रुपए पैसे बैंक अकाउंट पर और दूसरी चीज़ों पर बड़ा नाज होता है, उस पर बड़ा अकड़ते हैं वो। तो धोखे में हैं वो, कि इस पैसे की बदौलत में गर्दन अकड़ा कर चल सकता हूँ, इस
ओहदे की बदौलत मैं रिश्तेदारों के सामने तकब्बुर कर सकता हूँ, इस ओहदे की बदौलत मैं जिसको चाहूँ भरी महफिल में तौहीन कर सकता हूँ, इस ओहदे की बदौलत मैं जिसको चाहूँ जो कह दूँ। अगर मैं बुजुर्ग हूँ खानदान का और सब सब मुझे बड़े मानते हैं तो अब मेरे पास एक जवाब आ जाता है कि मैं जिसकी चाहूँ गीबत करूँ, जिसके पीछे चाहूँ जिस तरह से बात करूँ, जो करूँ। तो ये सब धोखा है। क्यों धोखा है? यानी इंसान इसी दुनिया पर मुंजमिद हो जाता है। जब मुंजमिद हो जाता है, अब सवाल यह, देखिए गुफ्तगू तफसील के साथ है लेकिन उम्मीद है बात समझ गए होंगे। अब मैं यहाँ से गुफ्तगू के को एक रुख मोड़ देता हूँ कि हम मजीद नज़दीक हो जाए जनाब अमीर की ज़ात वाला सिफात की तरफ। अगर ये धोखा है तो इस धोखे से कैसे जाइएगा हकीकत तक, उस जिंदगी तक जो सिर्फ जिंदगी है। ये दुनिया धोखा है, शराब है, सब कुछ झूठ है, खेल तमाशा है। तो इस धोखे से निकलकर उस हकीकत की तरफ, इन्ना दार आखिरत लहियल हयवान लव कानु यालमून, तो इस धोखे में किस तरह से इस धोखे को दूर करकर हकीकत तक पहुंचा जाए। ये दुनिया एतबार है और एतबारियात। इल्म फलसफा में, इल्म मंतिक में कॉन्टिंजेंट इसको कहा जाता है, जो तर्जुमा होता है यानी एतबारियात। अब ये लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया मुख्तलिफ जगहों पर, इसके बिजनेस में, ट्रेड में, अकाउंटिंग में और तमाम उलूम में मुख्तलिफ माना है, लेकिन एतबारियात यानी दुनिया वालों ने एक चीज़ को इस तरह से समझा हुआ है, ये सब एतबार है। क्या मतलब एतबार है? मैं मिसाल दूँ और बात को अपनी आगे बढ़ाऊँ। देखिए एतबार यानी क्या मतलब, हमने इसको समझा वरना इसकी हकीकत इससे ज़्यादा कुछ है नहीं। क्या मतलब? मतलब ये दो मिसालें देता हूँ। एम्बुलेंस ड्राइवर है, एक शख्स बीमार है, तबीयत ख़राब हो रही है उसकी, एम्बुलेंस ड्राइवर के पसीने बह रहे हैं, जल्दी से वो उस मरीज़ को उठाकर रखता है स्ट्रेचर में, एम्बुलेंस में डालता है और जो मेडिकल स्टाफ है वहाँ पर उसको सब तिब्बी इमदाद दे रहा है, मेडिकल सपोर्ट दे रहा है। अब ये ट्रैफिक जैम है, फंसा हुआ है, इस गली से जाके उस गली में गाड़ी को दौड़ा रहा है, उड़ा रहा है कि अस्पताल पहुँचा दे। काम अच्छा है कि बुरा है? अच्छा काम है मौलाना, जान बचा रहा है। क्या ये शख्स उस वक्त ये सोच रहा है कि मैं जब घर में जाऊंगा तो मेरे घर में खाना कौन सा मिलेगा मुझे? नहीं सोच रहा। क्या ये ड्राइवर ये सोच रहा है कि मेरे कपड़ों की इस्त्री और जो मैंने धुले हुए कपड़े थे, पसीना आ रहा है और मैं भाग दौड़ में लगा हुआ हूँ तो पसीना आएगा तो मेरा लिबास गंदा हो जाएगा, पसीने की बू आएगी? नहीं, मैं ज़मीन पर बैठ रहा हूँ कहीं गर्द ना लग जाए, कहीं मरीज़ का कोई खुदा न खासा कोई ऐसी चीज़ ना लग जाए जो मेरे कपड़े गंदे हो जाएँ, ये सोच रहा है? नहीं, पूरी दिल जमी से, पूरी तवज्जो के साथ ये चाहता है कि इस मरीज को अस्पताल तक पहुंचा दे, कुछ और नहीं सोच रहा। दौड़ रहा है, भाग रहा है, स्ट्रेचर लेकर भाग रहा है, जो सड़क पे हादसे में जख्मी शख्स पड़ा हुआ है उसकी तरफ दौड़ रहा है, स्ट्रेचर वहां तक पहुंच जाए, ऑक्सीजन का मास्क वहां तक पहुंच जाए, ये दवा, ये इंजेक्शन, ये टीका वहां तक पहुंच जाए। 100 मीटर का फासला है, भाग रहा है, पसीना बह रहा है, भाग रहा है ये स्टाफ वहां तक। मिसाल समझ ली? दूसरी मिसाल इसी दुनिया की, हॉकी का मैच हो रहा है, सरकार गेंद हॉकी से लगी हुई है प्लेयर के, खिलाड़ी के, खिलाड़ी भाग रहा है। फुटबॉल का मैच हो रहा है, फुटबॉल गेंद टांगों से पैरों से चिपकी हुई है और साहब आप भाग रहे हैं, किसी तरह से इस गेंद को गोल में फेंक दीजिए। जब वो शख्स हॉकी का, फुटबॉल का प्लेयर गेंद को लेकर भाग रहा है, पसीना बह रहा है, उसको इसकी फिक्र नहीं कि मेरे जूते पर कीचड़ लग जाएगी, ग्राउंड की घास का कलर लग जाएगा, पसीना टपक रहा है, मेरी जो वर्दी है, जो मेरा यूनिफॉर्म है, ख़राब हो जाएगा, तमाम खेलों में आप ये ले लीजिए। तो सवाल ये है कि जो एम्बुलेंस ड्राइवर भी यही काम कर रहा है, पूरी तवज्जो मरकूज है 100 मीटर के फासले पर पड़े हुए उस शख्स पर, हॉकी और फुटबॉल के प्लेयर का भी यही हाल है, खिलाड़ी का, कि 100 मीटर के फासले पर जो गोल है उस तक पहुँचना है, पसीना बह रहा, दुनिया में किसी चीज़ की फिक्र नहीं है। दोनों में फ़र्क कहाँ पर है? दोनों में फ़र्क यह है कि एतबार और हकीकत में, यहाँ पर एक इंसान की जान चली जाएगी, हो सकता है कोई खातून नाउज़ु बिल्लाह खुदा न करे बेवा हो जाए, बच्चे यतीम हो जाए, किसी माँ से उसका बेटा छिन जाए, किसी बहन से उसका भाई चला जाए, कितने लोगों का ये शख्स सहारा होगा, समाज में क्या असरात पड़ेंगे। लेकिन जो खेल है आपका, फुटबॉल और हॉकी और क्रिकेट, इसी चौकटे के अंदर है, जो लाइन लगी हुई है चौकोर इसी के अंदर है, जब 90 मिनट के बाद विसिल और सीटी बजी आप बाहर निकले, ना आपके महल्ले के अंदर गुर्बत ख़त्म होगी, आपने मैच जीत लिया, ना आपके मुल्क में लिटरेसी रेट बढ़ेगा, ना आपके मसाइल हल होंगे, ना आपको कोई और फ़ायदा मिलेगा, ये अपने मकाम पर एक है। अब वो मिसालें मुझे जहन में है कि क्या क्या सवालात आ सकते हैं कि मौलाना ऐसा तो नहीं है, इस पर ये एतराज़ है, मिसाल है, मिसाल तक रखिए इसको। तो देखिए एतबार और हकीकत है,
लिहाजा एतबार और हकीकत को यहाँ पे अगर आप समझ गए तो अब एक मजीद एक बात आगे बढ़िए चलिए। अगर आप हॉकी खेल रहे हैं और आपने किसी खिलाड़ी के पैर पे जानबूझ के अपनी स्टिक मारी और उसके उसका पैर जख्मी हो गया, अब ये एतबार नहीं है, अब ये गुनाह है। इसी एतबार से हकीकत को निकाला गया। यानी क्या मतलब? यानी ये एतबार उस हद तक एतबार है कि जिस हद तक एतबार है, और उस हद तक हकीकत है कि जिस हद तक हकीकत है। मौलाना इस जुमले का क्या मतलब है कि उस हद तक हकीकत है, जिस हद तक हकीकत है, जिस हद तक एतबार है उस हद तक एतबार है। यानी इसका मतलब ये है कि देखो मा इंदकुम यनफज व मा इंदल्लाह बाक, जो चीज़ तुम्हारे पास इसी दुनिया में रुक जाएगी ये बातिल है, ख़त्म है, बर्बाद हो जाएगी, जो तुम खुदा के पास भेजोगे वो बाकी रहेगी, चाहे गुनाह भेजो चाहे सवाब। समझ में आया कि इसी एतबार, इसी शराब, इसी धोखे की ज़िंदगी, यही खेल तमाशा। यहाँ पर अगर कोई ऐसा काम किया जाए कि जिसको मलाइका मुकर्रबीन खुदावन तबारक व ताला अपने रजिस्टर में नोट कर ले, चाहे गुनाह चाहे सवाब, तो फिर मसला होगा। आप नाटक हो रहा है साहब, थिएटर हो रहा है, स्टेज पे खेल हो रहा है, किसी साहब से कहा डायरेक्टर ने कि आप इन साहब को तमाचा लगा दीजिएगा, इस तरह से लगाइएगा, खुदा ना करे, खुदा ना करे तमाचा आपने इतनी ज़ोर से लगाया कि वो ज़ख्मी हो गया, अब ये खेल नहीं है, ये हकीकत है, क्योंकि ये आलम गैब में जा चुका है गुनाह की सूरत में। इसी तरह से सवाब के कामों को समझ लीजिए। तो अब मसला ये है कि कौन बताए कि शराब क्या है, हकीकत क्या है। खुदा के वो बंदे बताएं कि जिनको खुदा, वो खुदा कि लात उद्रे को अफसार वह युद्र को अफसार वह लतीफुल खबीर, वो खुदा जिसको कोई देख नहीं सकता, उस खुदा को जबान के जरिए और अमल के जरिए कौन बताए कि लोग अनदेखे खुदा को देख लें। मौलाना जब अनदेखा खुदा है, देखने के काबिल नहीं है, तो देखें कैसे? तो देखिए, अब आप देखिएगा यहाँ पर खुतबा अशबाह, खुतबा कासिया, जलाल खुतब, यानी जब अमीर मोमिन की नहजुल बलागा को और कलमात को खोलता है इंसान, तो शेख मोहम्मद अब्दू का जो खुतबे से पहले जो जुमला लिखा है उन्होंने जनाब अमीर के लिए, कि लगता है जुहाफिलुल खिताबा व कताइबुल ज़राबा फी सुफूफिल इंतज़ाम, लगता है कि तलाकत लिसान और फसाहत और बलागत के लश्कर हैं जो मुनज़्ज़म होकर हमला कर रहे हैं। अजीब जुमला लिखा शेख मोहम्मद अब्दू ने, और वह इन हामिद लिवाहा अलगालिब अला कुल गालिब अमीर मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब, और इस लश्कर का आलम किसके हाथ में? नहजुल बलागा में अली इब्न अबी तालिब के हाथ में। तो एक चीज सोचिए जरा कि अमीर मोमिनीन के खुतबों में बात कौन सी ऐसी है कि जो अमीर मोमिनीन के खुतबों को मुमताज कर रही है, और हमने इस मौजू का इंतखाब क्यों किया? उस अंधे के खुदा को जिसको कोई नहीं देख सकता। एक दफा मसअदत इब्न सदका रावी हैं, मोतबर रावी हैं। अच्छा, मोतबर रावी मैं किसी और हवाले से कह रहा हूँ, इस रावी का नाम याद रखिएगा, मैं कोई और बात साबित नहीं करना चाह रहा। रिवायत करते हैं इमाम जाफर सादिक से कि इन्होंने रिवायत की इमाम सादिक से कि एक दफ़ा एक शख्स खड़ा हुआ, मौला कायनात मौजूद थे, कहा या अली, या अमीर मोमिनीन, या अली सिफ लना रब्बना लनरा हो आयानन वले नज़दाद लहू हुब्बन। आखिरी सहाबी रसूल खुदा का, तकरीबन समझ लीजिए कि आप पहली सदी के अवाखिर में इंतकाल हुआ है, जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी, और बाज़ लोग ये भी कहते हैं कि मामून के ज़माने में एक आखिरी सहाबी था, उसका इंतकाल हुआ है। उम्मीद है मेरी बात पहुँचेगी सुनने वालों तक। किस दिल से बात करे आदमी अमीर मोमिनीन के बारे में, वाकई बड़ा हक गस्ब किया तारीख ने अली का, बहुत मजलूमियत के साथ रखा। किसी सहाबी से आपको यह जुमला ही नहीं मिलेगा, किसी जबान में इतनी ताकत होती तो पूछने वाला पूछता है, या अली सिर्फ लना रब्बना, ए अली हमारे परवरदिगार की तौसीफ इस तरह से कीजिए कि ले नारा हो आयानन के गोया हम उसको देख सकें। मुझे आप ये बात बताइए कि ये मौजज़ा किस मान ऐसे सपूत को जना होगा इस अरसे गेती पर कि जिससे लोग ये तकाजा करें कि ऐसी जात को बताओ या अली के जो ना सूंघने में आए, ना चखने में आए, ना देखने में आए, ना सुन सके, ना छू सके, वो हवा से खमसा से बाहर हो, लेकिन तुम इस तरह से बयान करो कि जब तुम गुफ्तगू करो तो हम उस खुदा को देख सकें।
किस में ताकत है सिवाय फरजंद फातिमा बिनत असद के, किस में ताकत है सिवाय दिलबंद अली इब्न अबी अबू तालिब इब्न अब्दुल मुत्तलिब के, किस में ताकत है कि जवाना ने जन्नत के पिदर गिनामी के अलावा, किस में ताकत है कि 11 इमाम जिसकी नस्ल मुतहर उसकी जबान में ताकत है सिर्फ लना रब्बना हत्ता नराहु अयानन व लनज़दाद लहू हुब्बन, कि हमारी मोहब्बत ज्यादा हो। अली इब्न अबी तालिब के सामने दो मुश्किल मसले रखे गए, बखुदा जो ईमान नहीं लाया है उसको ईमान ले आना चाहिए। दो सवाल किए साहिल ने, मुझे इतना अफसोस भी हो रहा है और मैं जल्दी जल्दी गुफ्तगू कर रहा हूं कि बहुत सारे खुतबों से इख्तिबासात मैंने निकाले। दो मुतालबे किए, ये मुतालबा को अरस्तु से भी कर सकता था, अफलातून से भी कर सकता था, सुकरात से भी कर सकता था, इब्न रुश्द अबू अली सीना से कर सकता था कोई। खुदा के बाद आप बड़े फलसफी हैं साहब, आप खुदा को मानते हैं, इस तरह से बताइए कि हम खुदा को देख सकें। जो आप मुतालबा सही है, खतरनाक मुतालबा है, हो सकता था और वो बता देता। दूसरा मुतालबा क्या है, वले नज़दाद लहू हुब्बन, हमारे दिल में उसकी मोहब्बत में इजाफा हो। आप जाइए नासा वालों के पास, आप जाइए स्पेस और एवियोनिक्स में जो जाते हैं कि साहब आप हमको मरकरी के बारे में बताइए, आप हमको सैटर्न यूरेनस के बारे में बताइए, हमने तो नहीं देखा ना, बताइए इस तरह से बताइए कि हम लगे कि हम देख रहे हैं। वो कहेगा देखो डायमीटर इतना, सर्कमफ्रेंस इतना, टेम्परेचर ऐसा होता है, मट्टी ऐसी होती है, खाक ऐसी होती है, बताता रहे तो आपके सामने किसी हद तक, यहाँ तक तो मसला नहीं। लिनज़दाद लहू हुब्बन, यानी क्या मतलब, अली इब्न अबी तालिब से तकाजा कर रहा है कि अली अक्ल और दिल को जोड़ो, इस तरह से खुतबा दो। मोहब्बत का मरकज है कल्ब, ताअक्कुल और अयान का मरकज है दिमाग और सोच और इंटेलेक्ट। कौन सा ऐसा इंसान है कि जिसकी जबान में इतनी ताकत हो कि जब वो खुश्क और खाली और सली, खुश्क और खाली और सजाजत के साथ बसीत, खालिसतन खालिसतन मिन हल्ला, जो हमारे जुमला कहते हैं कि अलमाहिया तो मिन हैसो हिया लैसतिल्ला हिया, खुद उस हकीकत को बताए कि उस हकीकत के अलावा कुछ ना हो, यह है अकल का काम। वो लनज़दाद लहू हुब्बन, हमारे दिल में मोहब्बत भी बढ़े। सब नॉर्थ पोल के बारे में मुझे बताइए कि हम उसे देख लें और मोहब्बत भी बढ़े। तो एक तो देखने का मतलब उसकी हकीकी खसूसियात जिस तरह से है, और फिर इंसान के साथ उसका ताल्लुक, ये दो चीजें अली इब्न अबी तालिब के सामने थी। लेकिन बखुदा जिसने फातिमा बिन असद का शीर पिया था और रसूल खुदा की जबान चूस कर जो परवान चढ़ा था जौफ काबा में, जिसने जबान खोली थी, सिवाय उसके किसी में ताकत ही नहीं है जो खुद असमाए हुस्ना हो वो ये बयान कर सकता है कि बयान खुदा की जात को इस तरह से करूंगा कि तुमको दिखाऊंगा भी और तुम्हारे दिल में मोहब्बत भी ज्यादा होगी। अगर आप यहां तक आ गए और आपने समझ लिया कि उस शख्स ने यह दरख्वास्त की थी कि हमें इस तरह से बताओ कि हम खुदा को देख सकें और हमारे दिल में मोहब्बत भी ज्यादा हो, तो अब चलिए मैं दो तीन अशआर आपके सामने पढ़ूंगा कि तशकीक से यकीन को हासिल हुआ फराक, गुल हो गया जमीन पर अहम का चिराग। तशकीक से यकीन को हासिल हुआ फराक, उतरा दिमाग दिल में तो दिल बन गया दिमाग। ये आए तो हरी में नजर में अजा हुई, हस्ती हुई कदर के गले से कजा मिली। आप जुमला देख रहे जोश का, कि उतरा दिमाग दिल में तो दिल बन गया दिमाग। दिमाग जाता है ताकुल और इस्तेदलाल की तरफ, मोहब्बत की बात नहीं होती। दिल जाता है मोहब्बत तगज्जुल ताशुक की तरफ। जो दिमाग और दिल को, जो मोहब्बत और इस्तेदलाल को मिला दे, इस्तेदलाल इस तरह से करे कि मोहब्बत बढ़े, मोहब्बत इस तरह से ईजाद करे कि इस्तेदलाल की बुनियाद पर मोहब्बत हो, यह सिवाय अली इब्न अबी तालिब के कोई नहीं हो सकता। बखुदा सल्लल्लाहु अलैहि या अमीरुल मोमिनीन, सल्लल्लाहु अलैहि या अमीरुल मोमिनीन, सल्लल्लाहु अलैहि या अमीरुल मोमिनीन। और यह जुमला है तो मेरे कहने के लायक नहीं, लेकिन बुजुर्गों से सुना है कि जिस्मी लजिस्मिकल वका व रूह लरूह कल फिदा, हमारा ये मर्तबा होना चाहिए, हमारी ये दुआ होनी चाहिए। फिर मौला कायनात ने जुमला शुरू किया, उससे पहले सैयद रजी ने लिखा है फ़ग़ज़बा, एक दफ़ा चेहरे पर गज़ब के आसार दिखाई दिए, हुक्म दिया ऐलान करो, जो रिवायत से समझ में आता है अपने अल्फाज में बताओ, अस्सलातु जामियातन, आ जाओ सब मस्जिद में इकट्ठे हो जाओ। और फिर उसके बाद खुतबा देना शुरू किया, अजीब जुमला देना, खुतबा दिया और जिस तरह से खुतबा दिया
الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه العطاء والجود كل معط منتقص ما سوى وكل مانع مظموم ما خلا وهو عجیب جملہ ہے کہ الحمد للہ الذی لا یفرح المنع والجمود، حمد اس خدا کی۔ مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ میں اپنے سننے والوں تک کس طرح سے جملوں کی حقیقت کو پہنچاؤں جس حد تک میں پہنچ سکا۔ اور میں سچی بات بتاؤں، یہ میں مجلس نہیں پڑھ رہا، تقریر نہیں کر رہا، میں چاہتا ہوں آپ کو جوڑ دوں نجوبہ، ہماری کیا اوقات، آج مرے کل دوسرا دن ہے، پتہ بھی نہیں لگا کہاں گئے۔ زندہ رکھی علی ابن ابی طالب کے وجود کو اپنے گھروں میں، اس حقیقت کے ساتھ، اس محبت کے ساتھ اپنی نسل کو منتقل کیجئے۔ حب علی ابن ابی طالب، جس طرح کہ علی ابن ابی طالب نے محبت کا تقاضا کیا، رسول خدا نے تقاضا کیا۔ احمقانوں اور بے وقوفوں کے پیچھے مت چلیے حب علی ابن ابی طالب کے سلسلے میں۔ علی ابن ابی طالب کو پہچاننا ہے، خود علی ابن ابی طالب کے ذریعے پہچانیے، یا علی ابن ابی طالب کے بچوں کے ذریعے پہچانیے، یا جائے متحرہ علی ابن ابی طالب کے ذریعے پہچانیے، یا علی ابن ابی طالب کے بھائی رسول اللہ کے ذریعے پہچانیے۔ کس طرح سے فرما رہے ہیں؟ اس کا مطالبہ کیا تھا؟ کہ ہم دیکھ سکیں اور محبت بھی بڑھے۔ کہا الحمدللہ، تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں، بخدا یعنی میرا دل چاہتا ہے تفصیل کے ساتھ، تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں۔ کیا مطلب تمام تعریفیں اس کے لیے؟ دیکھو تم سخاوت کا مظاہرہ کرو، لوگوں کو لاکھوں روپے دے دو اس خیرات میں، اچھا کام ہے، تعریف اس کی ہے۔ تم راتوں اٹھ اٹھ کے نمازیں پڑھو، اچھا کام ہے، تعریف اس کی ہے۔ تم کسی کے ساتھ نیکی کرو، بھلائی کرو، دنیا زندگی میں اچھی زندگی گزارو، پیاری خوبصورت زندگی گزارو حرام سے بچ کر، تعریف اسی کی ہے، حمد کے لائق وہ ہے۔ اب یہ بھی ایک فلسفہ ہے مولا کائنات کی زندگی کا، کہ کیا مطلب، کس طرح سے کہا جائے۔ اور آپ لوگ پانچ دفعہ نماز میں پڑھتے ہیں، پانچوں نمازوں میں الحمدللہ، حمد اس خدا کی ذات پر کہ لا یفرح المنع والجمود، حمد اس خدا کی کہ اگر وہ دینے سے کسی کو روک لے تو اس کے پاس جس چیز کو روکتا ہے اس کی زیادتی اور کثرت نہیں ہوتی۔ آپ نے مجھ سے 10 روپے مانگے، میں نے آپ کو نہیں دیا، میرے پاس 10 روپے پڑے رہ گئے۔ مولا فرما رہے ہیں اگر وہ کسی کو دینے سے روکتا ہے نا تو اس کے پاس بڑھ نہیں جاتا کچھ۔ یہ ایک بڑی گہری بات ہے، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا منتقل کروں۔ الحمدللہ الذی لا یفرح المنع والجمود ولا یقضیه العطاء والجود۔ اور جب کسی کو دینے پر آتا ہے تو اس کو تھکن کا احساس نہیں ہوتا، وہ ملال نہیں ہوتا، خستہ خاطر نہیں ہوتا، تھکتا نہیں، ارے مانگے جا رہے ہو، دیے جا رہا ہوں، کل اولاد مانگی، آج تنخواہ مانگی، پھر گاڑی مانگ رہے ہو، پھر گھر مانگ رہے ہو، پھر اپنے ملک کی صحت سلامتی مانگ رہے ہو، کہہ رہے ہو کہ جتنے عزادار ہیں ان سب کو خدا صحت سلامتی دے، ارے کتنا دیے جاؤں میں۔ لا یقضیه العطاء والجود، اب توجہ کیجیے گا، یہاں پر جہاں علی ابن ابی طالب نے اس عظیم ترین، دقیق ترین فلسفی اور کلامی مسئلے کو بیان کیا کہ اس کی ذات وہ ہے کہ نہ جہاں پر کمی کے ذریعے زوال آتا ہے اور نہ جو چیز اس کے پاس ہے اس کے ذریعے اس کی ذات میں کثرت آتی ہے، اس کی ذات میں تبدیلی نہیں ہے۔ یہ ایک فلسفی مسئلہ ہے، لیکن اس فلسفی مسئلے کو کس طرح سے بیان کیا جناب امیر المومنین یعصب الدین قائد الغر المحجلین نے، کہ ہمارے دلوں میں محبت بھی پیدا ہو سکے، کہ دیکھو جب دینے پر آتا ہے تو تھکتا نہیں ہے، اس کی ذات میں کوئی نقص اور کمال نہیں ہو سکتا، لہٰذا وہ تھکتا نہیں ہے، تو اس خدا سے مانگ رہے ہو جو تھکتا نہیں ہے، مانگے جاؤ۔ اگر یاد رکھنا روک لیتا ہے تو یہ نہ سمجھنا کہ کنجوسی کی وجہ سے روک رہا ہے، تمہاری مسئلہ ہے تو جو نہیں دے رہا تب بھی اس سے مانگے جاؤ۔ یہاں فلسفی مسئلے اور کلامی مسئلے کو بھی واضح کیا اور محبت کو بھی بڑھایا، یعنی دیکھو اسی سے جڑے رہو، اس کا دینا بھی مصلحت، نہ دینا بھی مصلحت، چھیننا بھی مصلحت، عطا کرنا بھی مصلحت۔ جب عطا کرتا ہے تو تھکتا نہیں ہے، جب روکتا ہے تو خزانے میں اضافہ نہیں ہوتا۔ الحمدللہ الذی لا یقضیه العطاء، الحمدللہ الذی لا یفرح المنع والجمود ولا یقضیه العطاء والجود، اس کل معنی اس کل موت منتقص ما سوا وکل مانع مذموم ما خلا، کیونکہ اس کے علاوہ جو بھی دیتا ہے نا، جب وہ کچھ دیتا ہے تو اس کے پاس سے کچھ کم ہو جاتا ہے۔ 1000 روپے پڑے تھے آپ کی جیب میں، میں نے کہا 300 مجھے دیجئے، آپ نے 300 مجھے دے دیے، 700 تو آپ کے پاس آ گئے، کم ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ ہوئے۔ مولا فرمان اس کل موت، جو بھی عطا کرتا ہے خدا کے علاوہ، جب وہ عطا کرتا ہے اپنے پاس سے تو اس کے پاس عطا کرنے والی شے کم ہو جاتی ہے، لیکن خدا ایسا جب بھی عطا کرتا ہے اس کے پاس کوئی چیز کم نہیں ہوتی۔ وَكُلُّ مَانِعٍ مَذْمُومٌ مَا خَلَا، اور جو بھی کوئی انسان ایسا ہو کہ کوئی سوالی اس کے پاس جائے مانگے ہمیں اتنا دے دیجئے اور اس کو وہ نہ دے تو مذمت کی جاتی ہے، بھائی تم نے بڑا برا کام کیا،
खुदा के अलावा तमाम की मजम्मत की जाती है, लेकिन खुदा की मजम्मत नहीं की जाती कि हमने खुदा से ये मांगा खुदा ने नहीं दिया। क्यों? क्योंकि खुदा मसलहतों का इल्म रखता है। ये खुतबा, खुतबा अशबा, दो चार लाइनें मैंने आपके सामने पेश की, तो ये एतबार और हकीकत की बात समझ लीजिए कि कौन हकीकत और एतबार तक लेकर जाएगा। और यहाँ से मैं फिर आपको जोश मलियाबादी का एक बंद सुनाऊं, उनके एक मरसिए का, और फिर उसके बाद लेकर आगे बढ़ूं। और ये जो जुमला आपने सुन लिया छठे इमाम की रिवायत का, कि मौला ने कहा इस रिवायत के मुताबिक जो सैयद रजी ने नकल किया नहजुल बलागा के तमाम खुद नुस्खों में यही है, मसादत इब्ने सदका छठे इमाम से, और छठे इमाम बता रहे हैं रिवायत इस तरह से नकल की गई है। सिर्फ लना रब्बना हत्ता नराहु अयानन, आप हमें इस तरह से गुफ्तगू कीजिए कि हम देख सकें। गुफ्तगू का ताल्लुक है गोयाई से, तकल्लुम से, जबान से, देखने का ताल्लुक है आँखों से। तो जबान का बयान तुम्हारी आंखों को कैसे खोलेगा, मैं ला तो नहीं सकता खुदा को। तो अब आप सुनिए और फिर मैं आगे बढ़ाता हूं। जोश फरमा क्या रहे, उठ शम ज़ात खेमा अल्फाज में जला, ए अली, जोश मुखातम मौला कायनात से, ए अली उठ। अब ये बेअदबी नहीं है, ये अपने मौला के साथ गुफ्तगू का एक तरीका है। यानी क्या मतलब, यानी ए अली तेरे अलावा ये काम कोई नहीं कर सकता, उठ शम ज़ात खेमा अल्फाज में जला। ज़ात खुदावन तबारक व ताला की हकीकतों को जिस तरह से तू पहचानता है कोई नहीं पहचानता, लिहाजा तू आ और वो शमा जो तौहीद की बुझी हुई है उस शमा को कोई नहीं दिखा सकता, तू आकर जला। कहां जला? खेमे अल्फाज में जला। तू अपने अल्फाज का ऐसा खेमा बना या अली खुतबों का कि लोग ज़ात खुदावन तबारक व ताला तौहीद की शमा को जलते हुए देखें। अगर तू गुफ्तगू नहीं करेगा है अली खुदा पर, तो खुदा का वजूद किसी की समझ में नहीं आएगा, तौहीद की शमा बुझ ही रहेगी। उठ शम्मेजात खेमा अल्फाज में जला। अगला मिसरा सुनिएगा, लैला हक को महमिले तकरीर में बिठा। क्या कह रहे, लैला हक को महमिले तक, खुदा को आकर उस महमिल में बिठा जो तेरी तकरीर की महमिल है। आपने तवज्जो सुना, अब आपका हक बनता है। जुमला और कहूं मैं आपसे, महमिल है मुकय्यद, खुदा के वजूद को महमिल में बिठा दिया तो कैसे बिठा दिया? जवाब देंगे जोश, अली जो खुदा के लिए अल्फाज की महमिल बनाएगा उस महमिल में आने का मकसद यह है कि ला महदूद महमिल है। उठ शम्मेजात खेमा अल्फाज में जला, लैला हक को महमिल तकरीर में बिठा, गोशे बशर को चश्मे हकीकत नगर बना। अली गुफ्तगू उस तरह से कर कि लोग जब सुने तो कान सुन ना रहे हो, कानों की जगह उनकी आंखें लगा दे। ये मौजदा किसी में सिवा अली की ताकत है कि नहीं है? गोशे बशर को चश्मे हकीकत नगर बना, किस तरह से? अगला जुमला सुन, अगला मिसरा सुनिए, कानों से लोग देख सके जलवाए खुदा, बखुदा सलाम हो और शफात अमीर मोमिनीन नसीब हो जोश मलियाबादी को इस बंद के ऊपर। कानों से लोग देख सके जलवाए खुदा, कान से कौन देखता है? जोश जवाब देंगे, अच्छा हम पर एतराज कर रहे हो, मसादत इब्ने सदका की रिवायत पर एतराज नहीं किया, उसने भी तो यही कहा था कि या अली सिर्फ लना रब्बना हत्ता नरा लहू आयानन वलनज़दाद लहू हुब्बन। या अली इस तरह से बताओ, सिर्फ लना रब्बना हत्ता नरा हो आयानन, हमारे लिए खुदा की जात को इस तरह से बयान करो कि हम देख सके। तो उस रावी से क्यों नहीं कहा था कि अरे सुनते हो कानों से तो देख कैसे सकोगे कानों से? अब समझ में आया कि जोश की फिक्र कहां पर है? तौहीद अली इब्ने अबी तालिब के सिलसिले में, कानों से लोग देख सकें जलवा खुदा। बस मैं यहां पर क्या के बात को खत्म करता हूं और फिर खुतबों की तरफ आता हूं। तेरे बयां पे गुलगुला उठे दुरूद का, तेरे बयां पे ए अली, तेरे बयां पे गुलगुला उठे दुरूद का, यूं पेश कर सबूत खुदा के वजूद का। अली इब्ने अबी तालिब की तौहीद किस तरह से अजीब मसा, एक दुरूद भेजो लोग घर में, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। और उसके बाद फिर जो, और फिर उसके बाद जो खुतबा है, पहला खुतबा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला युअद्दी या लब्दु उमिदहतहुल क़ादून वला युहसिनु नअमाहुल अद्दून वला युअद्दी हक़हुल मुश्तहिदून। परवरदिगार आलम के हक को जितनी कठिन इबादत कर ले कोई अदा नहीं कर सकता, परवरदिगार आलम की नेमतों को कोई गिन नहीं सकता। ला युअद्दी हक़हुल मुश्तहिदून वला युहसिनु नअमाहुल अद्दून, और नेमतें जो हैं खुदा की उनको कोई गिन नहीं सकता। वला युहसिनु नअमाहुल अद्दून वला युअद्दी हक़हुल मुश्तहिदून वला यबलुहू बुअदुल हिमम वला यनालुहू गौसुल फितन। बारीक बीन तरीन अकलें,
बुलंद तरीन विजडम और इंटेलेक्ट की माहिर अकलें पहुंच नहीं सकती उस गहराई में कि जहां पर जात खुदा है। वला यनालहु गौसुल फितन, अकल जितना भी बहरे जखारे ताक्कुल और फलसफा और हिकमत में, अकल जितने भी गोते लगाए गहराई में जाए, अकल बशर की किसी मकाम पर भी पहुंच जाए। ला यनालहु गौसुल फितन वला यबलुगहु बुदुल हिमम, हिम्मतें और इरादे इंसानों के कितने बुलंद हो जाएं, हिम्मतें इंसानों की कितनी बुलंदी तक चली जाएं, खुदा के वजूद तक नहीं पहुंच सकती। क्यों नहीं पहुंच सकती? क्योंकि ये महदूद है, वो ला महदूद है। ये अली इशारा किस तरफ करना चाह रहे हैं? ये अली इशारा उस तरफ करना चाह रहे हैं कि तुम में से हर शख्स जो है वो मौजूद है अपनी महदूदियतों के साथ, मौजूद है अपने वजूद की खसूसियात के साथ। तुम्हारा वजूद महदूद है, लेकिन परवरदिगार आलम मौजूद नहीं है बल्कि वो महज वजूद है। तुम्हारे वजूद को वजूद में आने के लिए एक जिस्म की जरूरत है, जमान की जरूरत है, मकान की जरूरत है, लेकिन उसका वजूद महज वजूद है। उसकी जात में किसी किस्म की कोई लिमिटेशन एट्रीब्यूशन नहीं है। अगर वो इस तरह का है तो तुम ये बताओ कि तुम या देख सकते हो या सुन सकते हो या सूंघ सकते हो या चख सकते हो। चखते उसको जो चखने की ताकत हो, सुनते उस आवाज को जो कान से सुन सके। ये तुम्हारे वजूद की महदूदियतें हैं। वो जो महज वजूद है उसको कहां से हवा से खमसा के जरिए पा सकोगे? और फिर उसके बाद जब मौला कायनात ने फरमाया कि अव्वलुद्दीन मारिफतहु व कमालु मारिफतिह तस्दीकु बे व कमालु तस्दीकु बे अल तौहीदहु व कमालु तौहीदिह अल इखलास व कमालु अल इखलास नफ्यु सिफात अन लिशहादते, इस बात की बुनियाद पर कि हर सिफत अपने मौसूफ के अलावा है। पहला दीन यह है, दीन की बुनियाद यह है कि तुम खुदा की मारिफत इख्तियार करो। उस मारिफत का कमाल यह है कि उसकी तस्दीक करो। उस तस्दीक का कमाल यह है कि उसको एक जानो। उस तौहीद का कमाल यह है कि मुखलिसाना तौहीद को रखो। और मुखलिसाना तौहीद का यह कमाल है कि हर सिफत की उससे नफी करो, क्योंकि हर सिफत मौसूफ के अलावा एक चीज होती है। सिफत कहीं से आती है, मौसूफ कहीं से आता है। खुदा की जात में यह दोइयत नहीं है, यह इस्नानियत नहीं है। अब इस पर मैं एक जुमला कह दूं, भाई आप बच्चा आपके पैदा हुआ, आपने बच्चे को डॉक्टर बनाएंगे, इसको इंजीनियर बनाएंगे, इसको बढ़ई बनाएंगे, इसको लोहार बनाएंगे, इसको ये बनाएंगे वो बनाएंगे, तो बच्चा मौजूद है? बढ़ई बनने की सिफत एक अलग जगह पर है, ये बच्चा मौजूद है? डॉक्टर बनाएंगे इसको मौलाना, डॉक्टर बनने की सिफत एक कहीं पर मौजूद है, तभी तो आप कह रहे हैं डॉक्टर बनाएंगे। एक चीज़ है ना आपके जहन में पहले से। तो इस तरह से नहीं है खुदावंद तबारक व तआला कि उसका वजूद हो फिर उसने कहीं से इल्म की सिफत को लिया हो, उसका वजूद हो फिर उसने कहीं से कुदरत को लिया हो, उसका वजूद हो फिर कहीं से उसने बसीरियत को लिया हो, बल्कि वो महज वजूद है। अब ये तौहीद पर इशारा कर रहा हूँ मैं। ये ऐसा मजलिस, ये उन्वान क्यों रखा गया? ये इसलिए सिर्फ है, मेहनत स्वारत हो जाएगी, वसूल हो जाएगी अगर ये समझ में आ जाए कि तौहीद जिस तरह से अली इब्न अबी तालिब बता रहे हैं, मैं बड़ा एक अजीब सा लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, ईमानदारी के साथ बता रहे हैं, कहाँ आंखों में धूल नहीं झोंक रहे, और हर वर वो बारीक तरीन मरहला उस मकाम पर आकर अली इब्न अबी तालिब ने गुफ्तगु की है। और किस तरह से गुफ्तगु, दुरूद भेजे मोहम्मद आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब यहां पर जब ज़ैलब यमानी ने पूछा था कि या अली, अच्छा एक सवाल यह भी होगा कि मौलाना का नतीजा क्या निकला तकरीर का? कोई नतीजा नहीं है तकरीर का। क्या नतीजा? कुछ नतीजा नहीं है। इसका नतीजा यह है कि जरा वजूद में हमारे तहरुक पैदा हो, हिलें हम अंदर से, जरा रूह में तहबालगी पैदा हो कि ये तौहीद बच्चों का खेल नहीं है। अली इब्न अबी तालिब की जबान से सुनिए कि अली इब्न अबी तालिब तो जात खुदा के सिलसिले में हर उस चीज को जुदा कर रहे हैं जहां पर जिस्म और जिस्मानियत और महदूदियत और हदबंदी का शायबा है, और वो वजूद जिसको कोई नहीं देख सकता, फिर वो है कहां पर? जब अली इब्न अबी तालिब ने यह कहा वो है कहां पर, अब सुनिए अली इब्न अबी तालिब का जुमला। फरमाया कि देखो, दाखिल फिल अशिया ला का दुखुल शयिन फि शयिन व खारिज अल अशिया ला का खुरुज शयिन अन शयिन। देखो खुदा हर चीज में है, लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह से कोई चीज किसी चीज में जाती है, और हर चीज से बाहर है लेकिन उस तरह से नहीं कि जिस तरह से कोई चीज किसी चीज से बाहर आ जाए। एक गिलास को आपने गिलास में रख दिया, पहले गिलास में दूसरा गिलास, उस गिलास को आपने निकाल दिया, खारिज कर दिया, दाखिल कर दिया। देखिए ये ईमानदारी की बात जो मैंने की, ये बहुत से लोग कहें मौलाना ने अजीब जुमला कहा, लेकिन ये ईमानदारी इसलिए कि कहीं पर अली इब्न तालिब घबरा नहीं रहे कि अगर ये कह दिया ना तो लोग कहेंगे तुम्हारा खुदा ऐसा है,
घबरा नहीं रहा ये शख्स, ये इंसान, ये हस्ती। बहादुरी का मरहला देख रहे हैं हम। बहादुरी अली की सिर्फ वहां नहीं है, मरहब को पछाड़ दिया, अमर इब्न अब्दुद को कत्ल कर दिया, हिजरत की रात बिस्तर पे सो गए, वो एक बहादुरी है। ये बहादुरी ये है कि देखो हम तुम्हें बताएंगे और तुम हम सवाल करो, हम घबरा क्यों नहीं रहे। कि घबराएगा वो कि जिसने वजूद खुदा को अपने पूरे वजूद समेत ना समझा हो, ना जस किया हो। अली ममसूस उनकी जात अल्लाह, अली खुदा की जात में डूबे हुए, जहां हमसे सवाल करोगे हम तुम्हें जवाब देंगे। घबराए वो जो ना समझे हुए मोटे मोटे सकील जुमले कहे, घबराए वो जिसने रसूल की जबान ना चूसी हो, 50 बरस तक बुतों के आगे रगड़ता रहे पेशानी, वो घबराए। निजासत का पलंदा घबराए, फातिमा बिन सस का सबूत घबराएगा खुदा पर बात करते वक्त, वो घबराए कि जो गलाजत का टोकरा है वो घबराए। अरे ऐन तहारत, ऐन नूर, ऐन आसमा जलाल जमाल इलाही क्यों घबराए? हम नहीं घबरा रहे। या अली ये कह दिया तो इससे लोग ये समझेंगे, समझते रहे जब तक अली जिंदा है, जब तक अली के बच्चे जिंदा हैं, जब तक हजरत हुज्जत इब्न हसन जिंदा है, तौहीद का सफर जारी रहेगा। समझना है खुदा के वजूद को, अहले बैत से समझो, अली मुर्तजा के बच्चों से समझो, हजरत हुज्जत की बरकतों के सदक़े में समझो। जाओ पंजतन के दरवाजे पर जाकर खुदा के वजूद को समझने की कोशिश करो। कानों से लोग देख सके जलवा खुदा, यूं पेश कर सबूत खुदा के वजूद का, तेरे बयां पे गुलगुला उठे दुरूद का। यह है अली इब्न अबी तालिब। जब ज़ैनब यमानी ने कहा या अली हल रायत रब्बक, कहा भैया आपने रब को देखा? कहा कि इबादत ही नहीं की उसकी जिसको नहीं देखा। ज़ैनब यमानी घबरा गए, कल तक तो अली कहते थे कि नहीं, आज क्या? कहा कि मौला कैसे कैफा तरा हो, आप खुदा को देखते कैसे? फरमाया ला तराहुल आयन, ला तराहुल उयून बे मुशाहिदत अल आयान, आंखें उस तरह से नहीं देखती खुदा को जिस तरह से दुनिया की चीजों को देखती हो। वलकिन तुद्रिकुहुल कुलूब बेहकायकिल ईमान, कल्ब दर्क करता है ईमान की हकीकतों के जरिए। मतलब क्या है इसका? कोई है बनाने वाला? अब इस पर तफसील में वक्त निकला जा रहा है। अब देखिए मौला कायनात ने क्या बात करी, किसी माँ ने बच्चा जना नहीं है इस जमीन के ऊपर ऐसा जो ये जुमला कह सके, या बड़े भाई कह सकते हैं रसूलुल्लाह, या अली के बच्चे कह सकते हैं, ये ताकत ही नहीं है किसी जबान में। क्या जुमला? अब बता रहा हूं आपको, करीब उन मिनल अशिया गैर मुलामिसिन, खुदा हर चीज से बड़ा करीब है लेकिन ऐसा नहीं जैसा लम्स कर रहा हो। बईद उन मिनहा गैर मुबायिनिन, हर चीज से दूर है लेकिन ऐसा नहीं कि जिस तरह तुम चीजों से दूर हो जाते हो। ये पैराडॉक्स है, एक बड़ा एक अजीब चीज है। क्या बात कर रहे हैं मौला कायनात? इनकार नहीं कर रहे कि अली कि हर चीज में वो दाखिल है? नहीं, नहीं है दाखिल। अच्छा दाखिल नहीं है तो बाहर, बाहर है लेकिन उस तरह से नहीं तुम समझ रहे हो। ये खुदा, खुदा का वजूद है, इसकी हर हकीकत मुख्तलिफ। अब देखिए खुदा गुफ्तगू करता है, हाँ मुतकल्लिमुन ला बे रवैयतिन, गुफ्तगू करता है जहन में अल्फाज लाकर जहन के बाद जबान पर नहीं लाता। ला बे रवैयतिन, सोच कर गुफ्तगू नहीं करता, अल्फाज अपने जहन में नहीं लाता। कभी कभी आप गुफ्तगू कर रहे होते हैं, अल्फाज जहन में नहीं आ रहे होते, फलाना खाना खाया था मौलाना, क्या मज़ा था, कैसे बताएं आपको? देखें आप सोच में पड़ जाते हैं। मुतकल्लिम ला बे रवैयतिन, गुफ्तगू करता है खुदा लेकिन तरवी के जरिए नहीं, अल्फाज को जहन में लाकर सोचता नहीं है। मुरीदुन ला बे हिम्मतिन, इरादा करता है चीज़ों का लेकिन इस तरह से नहीं कि पहले सोचे, नफ्स में उसके शौक और जज्बे की कैफियत पैदा हो फिर इरादा करे कि हमें वहां जाकर पानी पीना है। इरादा करता है ला बे हिम्मतिन, सानिउन ला बे जारहतिन, चीजों को बनाता है लेकिन आजाओ जवारे उसके नहीं है। लतीफुन ला यूसफ बिल खिफा, लतीफ है लेकिन उस तरह से नहीं समझना। शीशा लतीफ एक जिस्म है, हवा लतीफ होती है जिसके आर पार देखा जा सके, जिसको बहुत एक खुशगवार कैफियत हो। लतीफ के ऊपर इमाम रजा की हदीस भी है, उलमा ने गुफ्तगू किया, बड़ा एक अजीब लफ्ज है लतीफ, लतीफुन ला बिल खिफा, लतीफ है लेकिन ऐसा नहीं कि तुमको छुपा हुआ है। कबीरुन ला यूसुफ बिल जफा, बड़ा है लेकिन ऐसा नहीं कि दुरुस्ती और बुजुर्गी जिस्मानी लिहाज से कहो। बसीरुन ला यूसुफ बिल हादसा, देखता है लेकिन देखने का कोई उज्र नहीं है उसके पास। रहीमुन रहम दिल है, ला यूसुफ बिर रक्का, ये नहीं कि दिल पसीज जाता है उसका। ये अली इब्न अबी तालिब तौहीद के बारे में गुफ्तगू फरमा रहे हैं। मैं जल्दी जल्दी एक और खुतबा पढ़ूं और फिर उसके बाद बात को ख़त्म करूं। अब यहां से देखिए अगला खुतबा, जहां पर खुतबा कासिया, जहां पर शैतान के बारे में, खाने काबा, आदम की खिलकत के बारे में अमीर मोमिनीन ने गुफ्तगू की, अजीब खुतबा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी लबस अल इज़्ज़ा वल किब्रिया वजअलहु हुमन,
हम्द उस खुदा की कि जिसने इज्जत और किबरियाई का लुबादा ओढ़ लिया। या अली क्या फरमा रहे हैं आप, लुबादा तो वो ओढ़ता है जिसका जिस्म हो। आप तो बताते आए हम तो खुदा का जिस्म नहीं होता, तो फिर कह रहे हैं कि लुबादा ओढ़ा। आवाज आएगी अली की कि नादान खुतबा पढ़ो तो सही, समझो तो सही, खुदा वो है जिसने इज्जत और किबरियाई का लुबादा ओढ़ा है। इज्जत का लफ्ज है अरबी में कि जिस तक कोई चीज ना पहुंच सके, यानी उसका लुबादा है ना दिखाई देने वाला, उसका लिबास है बुलंदी का। उसका लिबास ये है कि जैसे ही उसने वो लिबास पहना, समझाने के लिए कह रहा हूं, उसी वक्त जब से वो है तुम्हारी तुम्हारे हवास की पहुंचों से बहुत दूर है। लुबादा तो ओढ़ा है लबिसल इज्जा वल किबरिया, इज्जत और बड़ाई का लुबादा ओढ़ा है, वहां तक पहुंच नहीं सकते। वख्तार हुमा हिमन लिनफ्सही दून गैर खल्क ही, और परवरदिगार ने अपने लिए इस चीज को खुसूसन इंतखाब किया, किबरियाई और इज्जत को, वो दून खल्क ही अपनी मखलूक के लिए किबरियाई और इज्जत और बड़ाई को पसंद नहीं फरमाया। वह जाल हुमा हिमन वह हरमन अला गैरे, खुदा ने अपने लिए हरम का इंतखाब किया। ये खुदा का वो खास हरम है इज्जत और किबरियाई का, जहां किसी को जाने की इजाजत नहीं है। वस्तफा हुमा अले जलाल ही, और खुदा ने अपनी जलालत और बुजुर्गी के लिए, अपनी अजमत के लिए इन दोनों का इंतखाब किया। وَجَعَلَ اللَّعْنَةَ عَلَى مَن نَّعَصَاهُ فِيهِمَا, और अपनी लानत को रख दिया जो इन दोनों सिफतों में परवरदिगार के मुकाबले में आए। अब परवरदिगार के मुकाबले में आप कैसे आएंगे, परवरदिगार तो ना दिखता है। परवरदिगार के उन बंदों को ढूंढो के जो परवरदिगार की इज्जत के अमीन है, जब इनके मुकाबले में आओगे, खुदा के मुकाबले में आए, जैसे ही इनके मुकाबले में आए लानत पड़ गई। جَعَلَ اللَّعْنَةَ عَلَى مَن نَّعَصَاهُمَا फी हेमा, लानत पड़ गई, रख दी, लानत करता नहीं है, जाला रख दी है रोजे अजल से। वो जाला लानत आला मन नाजाऊ फी हेमा में निभा दी सुम्मा इख्तबरा बिजालिक मलाइका तहू, परवरदिगार ने इसके बाद अपना इम्तिहान लिया। किससे? मलाइका से। इम्तिहान क्यों दिया? ये अली क्या नहीं जानता? वह हुआ आलिम उन पे मुजमरात अल-कुलूब व महजूबात अल-गुयूब, खुदा जानता था दिलों का हाल। लेकिन परवरदिगार आलम ने क्या किया? इम्तिहान लिया। क्यों लिया? ताकि अपने बंदों को इम्तिहान के जरिए बुलंदी तक पहुंचा सके। अफसोस के साथ वक्त खत्म हो रहा है, मैं किस तरह से इस बात को मुकम्मल करूं? चलें इंशाल्लाह यहां तक रहने दीजिए इस बात को, और चलें इस टुकड़े को भी पढ़ लेते हैं, अफसोस रहेगा बड़ा ना पढ़ा। तो शैतान ने क्या किया? इनकार कर दिया सजदे से। मौला क्या फरमा रहे? शैतान ने क्या किया? नाज़अल्लाह नाजा मुनाजिया किया शैतान ने खुदा के साथ। किस चीज़ में? रिदा अल जबरिया व दरा लिबास तअज़्ज़ुज़, खुदा का जो जबर था, जो जबरूत था, जो जलाल था, खुदा के साथ वहाँ पे टक्कर लिया कर। अच्छा तुम कहीं और टक्कर ले लेते, खुदा तू भी रिज़्क़ बांटता, देख मैं अभी अपने बीवी बच्चों को रिज़्क़ बांट रहा हूँ, तो छूट हो जाती फ़र्ज़ कीजिए इस तरह की चीज़ें। तू भी कायनात को दे रहा है, मैं भी इनको कबूतरों को दाना डाल रहा हूँ, खुदा समझा देता किसी और तरीके से। लेकिन शैतान ने क्या किया? नाजा अल्लाह रिदा अल जबरिया, तजब्बुर जबरूत की अबा के अंदर खुदा से आकर टक्कर ली। वह दरा लिबास तअज्जुस, और अपने लिए लुबादा कौन सा सिलवा लिया शैतान ने? इज्जत और बड़ाई का खुदा के सामने। वह खला क़नाअत तज़ल्लुल, और क़ना यानी नकाब जो जिल्लत की थी उसको उतार कर फेंक दिया। इसका मतलब मौला फरमा रहे खुदा के सामने जब भी जाओ जिल्लत के साथ जाओ, बड़ाई के साथ मत जाओ, और अपने लिए खुद मौला के लिए पूरी जिंदगी खुदा की बारगाह में जिस हाल में भी रहो हिकारत के साथ रहो, बंदे बन कर रहो। अल्लाह तरोन के फसगरहुल्लाह बेतकब्बुर रही, क्या तुम नहीं देखते खुदा ने उसके तकब्बुर और गुरूर की वजह से उसको किस तरह से हकीर किया? व वज़ाहू बेतरफ़ोही, और जब खुदा ने देखा ये बुलंद होना चाहता है, खुदा ने उसको गिरा दिया। यहां से सिर्फ शैतान और आदम का किस्सा नहीं चल रहा, ये इंसानों के बारे में भी मौलाए कायनात बता रहे हैं। क्या तुम नहीं देख रहे? अगर हमारा इससे कोई ताल्लुक ना होता तो मौला हमको मुखातब करके गुफ्तगू ना फरमाते। अला तरौना हू, क्या तुम नहीं देखते? और फिर आगे चलकर मौला ने कहा कि ये हो नहीं सकता कि जिस काम की वजह से खुदा ने अपने उस बंदे को जन्नत से निकाला उसी काम की वजह से तुमको दाखिल कर दे। तुम तकब्बुर करते हो, ताअज्जुज करते हो, जिल्लत और उबूदियत के सिलसिले को छोड़ दिया। उस वजह शैतान को तो 6000 बरस की इबादतें मौला ने फरमाई हैं नहजुल बलागा में। ला युद्रा मिसनियत दुनिया, नहीं पता मौला फरमा रहे हैं कि दुनिया के 6000 साल थे या आखिरत के। खुदा ने एक लम्हे बर्दाश्त नहीं किया।
ये हम सबको नसीहत है। फजअलहु फिद दुनिया मदहूरा, खुदा ने दुनिया में उसे जलील किया और आखिरत में उसके लिए अजाब तैयार किया। अच्छा, ये शैतान ने, इस बदनसीब बदबख्त ने ये किया क्यों? मट्टी से बनाया था, मट्टी से का पुतला आपके सामने भी रख दे कोई, आपसे कहा इसका इसको सलाम कीजिए, आप कहेंगे मैं तो नहीं कर रहा, मौलाना क्या बात कर रहे हैं। अब मौला बता रहे हैं कि शैतान ने गलती कहाँ पर की और खुदा ने क्या काम किया। जो खूब तवज्जो कीजिएगा, बहुत बारीक बात है, जो काम खुदा ने किया था उसी को शैतान बुनियाद बना के कह रहा है तूने गलत किया है। खुदा ने मट्टी के पुतले से कहा था, को कहा था सजदा करो, शैतान ने भी कहा कि खुदा है ये मट्टी का पुतला नहीं सजदा करूंगा, खुदा कह रहा है ये मट्टी का पुतला सजदा करो, ये मट्टी का पुतला सजदा नहीं करूंगा। तो खुदा कह सकता ना, मुझे पता है कि मट्टी का पुतला है, मुझे देख मैं तुझसे चाह क्या रहा हूं। अच्छा, खुदा अगर बना देता आदम को हीरे जवाहरात से जुड़ा हुआ तो क्या होता? मौला कायनात फरमा रहे वला वराद अल्लाह अन यखलुक आदम, अगर खुदा चाहता कि आदम को खल्क करे, मिन नूरिन यख्तफुल अबसारो ज़ियाउहू, ऐसे नूर से खल्क करता कि जब कोई देखता उस पुतले की तरफ तो आंखें चकाचूंद हो जाती, चुंधिया जाती, और वो रोशनी इतनी होती कि हमारी बीनाई को लेकर वो रोशनी चली जाती। समझ में आ गई बात? ये अगर खुदा इस तरह के नूर के साथ खल्क करता, वह यब हरुल उकूद और रवाहू, और अकलें उस वजूद को देखकर मबहूत हो जाती, काम करना बंद कर देती, वह तीब उन या खजुल अनफास आरफहू, और खुदा ऐसी खुशबू डालता आदम के पुतले में कि जब कोई सूंघता, आसान उर्दू में मदहोश हो जाता। अगर खुदा ये करता लफाल वलो फाल लजल्लत लहू लाना खाजिया, खुदा कर सकता था, खुशबू ऐसी, नूर ऐसा, खूबसूरती ऐसी, कर सकता था। अगर कर देता तो जो भी देखता फौरन सजदे में गिर जाता, कहने की क्या जरूरत थी, कहने की क्या जरूरत थी सरकार? लेकिन फिर होता क्या? लब्जल्लत वलखफत अलबलवा फीहा अलल मलाइका, मलाइका पर इम्तिहान बड़ा आसान हो जाता। लेकिन मसला यह है कि खुदावन तबारक व ताला इम्तिहान जब लेता है तो इस तरह से लेता है कि खुदा के बंदों को वो चीज़ किसी और जाविये से नज़र आ रही होती है, खुदा किसी और जाविये से देख रहा होता है। खुदा इम्तिहान लेते वक्त चीज़ों की हकीकत को छुपा कर इम्तिहान लेता है कि भाई अगर तुम्हारे सामने हकीकत वाज़े हो गई तो तुम अपनी बीनाई पर एतमाद करके इस हकीकत के सामने सजदा किया ना तुमने, मेरे हुक्म के मुताबिक तो नहीं किया, हम तुमसे कह रहे हैं इतनी सी चुटकी भर खा के शिफा खा लो, नहीं साइंस की लैब में तहकीक होगी, ये होगा, वो होगा, फलाना इमकाना, ये सब बातें, फिर उसके बाद जी जापानी डॉक्टर ने कह दिया जमजम का पानी ऐसा है, खा के शिफा ऐसीयत, अब क्या फायदा? छठे इमाम के कहने से करते तब बात थी ना, अब तो तुम अपनी अकल पे चल रहे हो। अच्छा, दो रकत नमाज सुबह को पढ़ते हैं, वुजू करते हैं तो यहाँ पे ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, यहाँ पानी डालते हैं तो हार्ट अटैक नहीं होता, ये मसा करते हैं तो ये हो जाता है और कोलेस्ट्रोल, कल से नमाज पढ़ने लगे सुबह की मौलाना उठकर, तो कल से अगर मैं नमाज पढ़ूँ सुबह को उठकर तो मैंने डॉक्टर के कहने पर पढ़ी या खुदा के कहने पर? खुदा चाहता हमारे कहने पर पढ़ो, खुदा चाहता, और ये रिवायत मिलती है हमको, सैयदुल शुहदा ने जब अपने असहाब का इम्तिहान ले लिया खेमा में चिराग बुझाकर, तब उनको जन्नत में उनके मकामात दिखाए। अच्छा, ये मंजिल जी शरफ जी कार पर और जो जी हसम पर हुर के लश्कर से टकरा हुआ था वहाँ दिखा देते, देखो छोड़कर मत जाओ, 700-800 हज़ार आदमी थे सैयदुल शुहदा के साथ उस वक्त तक, और रिवायतें भी नकल की हैं उन लोगों ने जो बिल्कुल आखिरी लम्हों में छोड़ के गया मौला को। लोगों ने कहा आदमी सच्चा था लेकिन छोड़ दिया सैयद शहदा को। खुदा हम सबको बेहक आबरू जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैहा बचाए इस तरह के फैसलों से, बेहक फ़र्क शिकाफ़ता अली इब्न अबी तालिब हम सबको बचाए इंशाअल्लाह। तो उसको क्यों नहीं दिखाया? दिखाया खेमे में शमा बुझा के, चिराग बुझा के। कब दिखाया? जब इम्तिहान ख़त्म हो गया कि देखो मर जाएंगे सब, तो इम्तिहान लेने का तरीक़ा नहीं, वक्त मैं नहीं कर पाऊंगा, तकरीबन बहुत वक्त हो जाएगा तो हम इसको यहाँ पे रखते हैं। तो बात क्या हुई, इस एतबार से, इस धोखे से हमको कौन निकाल के लेके जाएगा? अली इब्न अबी तालिब, दुनिया धोखा है, वलद्दारुल आखिरतु खैरुन लिल्लज़ीना यत्तकून। देखो इन ये जो हयात दुनिया है, वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, मताए गुरूर है, इस गुरूर से हकीकत तक लेकर कौन जाएगा? वो जात है अली इब्न अबी तालिब की कि जो यहां से निकाल कर वहां तक लेकर जाएगी, ये वो जात है। और अली इब्न अबी तालिब
बशरियत ने नहीं देखा। सल्लल्लाहु वसल्लम अलैह, यानी खुदा रज़क़नल्लाह व इय्याकुम ज़ियारत नसीब करे हमको, इंशाअल्लाह ताला मौला की शफ़ात नसीब करे। अजीब मज़लूम ज़िंदगी अमीर मोमिनीन की, अजीब सब्र के साथ इंसान नहीं समझ पाता कि या अली ये तू है जो मदीने में है, कूफे में भी तू है, मेहराब कूफा पर भी तू है, घर में सैयदा के भी तू है अली, तेरे वजूद का अंदाज क्या है। अगर वक्त मिला तो अजीब जुमला कहा था उस हबशी गुलाम ने जिसकी उंगलियां मौला ने काटी थी चोरी की सज़ा में, जो उसने मौला कायनात की फजाइल में खुतबा दिया है, अली ने उंगलियां काटी हैं और फिर उसके बाद वो तो मौला का, मैं एक जुमले से मैं मौरखीन ने लिखा है, मौला ने फरमाया जब मौला से किसी ने कहा या अली आपने उसकी उंगलियाँ काटी हैं सज़ा के तौर पर, वो आपके फजाइल के गुन गा रहा है। तो तारीख में जुमला मिलता है कि मौला ने फरमाया खुदा की कसम हम अपने चाहने वालों को अगर टुकड़े टुकड़े कर दें अपने हाथों से वो हमसे नफरत नहीं कर सकते। शब ज़रबत अली इब्न अबी तालिब है, अली की मौत नजदीक है। मैं कहूंगा अली क्या 19 रमजान को दुनिया से गए, 21 रमजान को दुनिया से गए? अली उस वक्त दुनिया से चले गए थे जब 3 जमादी उस्सानी को सैयदा के जसद मुतहर को रसूल के हवाले किया था। मैं ये जुमला क्यों कह रहा हूं, रसूल की हदीस है कि या अली तेरी शख्सियत का पहला रुकन बहुत जल्दी गिरेगा। पहला रुकन रसूल खुदा थे, दूसरा रुकन सैयदा थी। जब अली रसूल को दफन करके आए तो फरमाया हाजर रुकनुल अव्वल, मेरी शख्सियत का पहला सुतून गया और दूसरा सुतून सैयदा थी। अली को मैं कैसे कहूं कि 19 को अली दुनिया से गए, 21 को शहीद हुए, अली को उसी वक्त मौत आ गई थी जब अली ने सैयदा के जख्मी बदन को कब्र मुतहर में उतारा था। अजीब ने भी था, किस तरह से बात करे इंसान। जब ये अब्दुर्रहमान इब्न मुलजम ना मुराद मालून अशकल अवलीन वल आखरीन एक दफा बैत के लिए आया, मौरखीन ने जुमला लिखा है आहदा कैद, मौला ने खूब गौर से उसको देखा और कहा तुझसे कुछ सवाल करूंगा, तुझे कसम दे रहा हूं जो मेरे अल्फाज हैं सच बताएगा, कहा बताऊंगा। मौलाना उससे वही सवाल किए जो कातिल की निशानी थी, यानी कब से अली जानते कोई क्या मुकाबला करेगा अली इब्न अबी तालिब का, आते जाते अपने कातिल को देखे लेकिन अली के बदन पर लर्जा तारी ना हो। कौन है जो इस्तकबाल मौत करेगा, आनस बिल मौत मिन अत्तफिल बिसदी उम्मे, बखुदा ऐ फातिमा बिनते असद ये तेरे बेटे का किरदार है, ऐ अबू तालिब तूने ये बेटा परवान चढ़ाया है, कायनात में न तेरे बेटे जैसा कोई बेटा है न तेरी बहू जैसी कोई बहू है। किस तरह से गुफ्तगू की जाए अली इब्न अबी तालिब के बारे में। एक दफा पूछा, मौरखीन ने लिखा कहा कि बेटा हसन अपने अल्फाज में आज चांद की कौन सी तारीख है, कहा कि बाबा 13, कहा कि वादा नजदीक है। यहां पर बहुत से बातें हैं मसाइब के सिलसिले में लेकिन बात तवील हो जाएगी। एक सवाल का जवाब दूं, सुनने वाले सोचते हैं कि जब सबको पता था, बेटों को बेटियों को पता था तो अली को रोका क्यों नहीं। अजमत अली इब्न अबी तालिब इतनी ज्यादा थी कि बाबा के इरादे के सामने कोई बेटा बात नहीं कर सकता, कोई बेटी मशवरा नहीं दे सकती। उबूहत और हजमत और हैबत अली इब्न अबी तालिब यह है कि अगर बाबा मौत को गले लगाने जा रहे हैं हम मना नहीं कर सकते। यह अली इब्न अबी तालिब की औलादों का किरदार। कभी हसन के घर में इफ्तार करते हैं, कभी हुसैन के। आज की रात बेटी के घर में इफ्तार किया, बेटी दूध लाई एक कासे में, एक बर्तन में नमक लाई, जौ की रोटियां लाई। मौरखीन ने एक अजीब जुमला लिखा, बाज मौरखीन ने जब अली ने दस्तरखान को देखा तो सर हिलाया और जुमला ये कहा कि मेरे हबीब और मेरे भाई रसूलुल्लाह के सामने एक दस्तरखान पर 2 सालन कभी नहीं रखे गए।
बेटी ने चाहा कि दूध को उठाए, इशारे से कहा होगा बेटा नमक को रख दो, जौ की रोटी के दो लुकमे खाए। नमक के साथ इफ्तार किया बाबा, इतना कलील ताम इतना कलील इफ्तार। कहा बिटिया अपने अल्फाज में बताऊं, मौरखीन ने लिखा मैं चाहता हूं खुदा से मुलाकात करूं तो मेरा शिकम सेर न हो। या अली, बेटी के सामने ये जुमला बयान फरमा रहे हैं, बेटी के दिल में गुजरेगी क्या ये तो बताइए। बस एक दफा अली इब्न अबी तालिब ने आराम किया, आराम करने के बाद आंख खुली, बच्चों को जमा किया, बेटों और बेटियों को कहा मैंने ये ख्वाब देखा है, अपने हबीब रसूल खुदा को गुफ्तगु बयान फरमाई और कहा मेरे हबीब रसूल फरमाए हलुम्मा या अली, अली जल्दी हमारे पास आओ, हम तुम्हारे दीदार के मुश्ताक हैं। ये मैं अपने अल्फाज में गुफ्तगु बता रहा हूँ कि आमतौर से मेम्बर से जुमला कहा जाता है। मौला ने ख्वाब उठे, एक दफ़ा लिबास जेब तन फरमाया और कमर पर पटका कस के बांधा। अब जो आगे बढ़े तो मौरखीन ने लिखा है कि कुंडी ने अपने आप को अली के पटके में फंसाया, मुर्गाबियां दौड़ती हुई आई, रास्ता रोका, या अली तेरी अजमत और रहमत के कुर्बान, तेरी मजलूमियत के कुर्बान, अरे बेजबान जानवर नहीं चाह रहा कि मेरा मौला शहीद हो जाए। एक दफा मौलाए कायनात ने अपने पटके को कुंडी से निकाला होगा, दोबारा मजबूती के साथ बांधा और एक शेर पढ़ा, माँ हसन यह अली मौत के लिए तैयार हो जा, बेटी के कानों में अल्फाज गए। एक दफा बेटी की तरफ रुख करके कहा कि देखो इन्हा सवाए तक बावहा नवाए, इन मुर्गाबियों की चीखों के बाद बहुत जल्द नोहे की आवाजें आएंगी। बस एक दफा बच्चों के दिल घबरा गए, कहा बाबा किसी और को नमाज के लिए भेज दीजिए। मौरखीन ने जो जुमला लिखा माँ हसन यह है मशीयत इलाही ये है कि आज अली मौत को गले लगाए। बस एक दफा मस्जिद में गए, माजने पे जाकर रिवायत की तारीख के मुताबिक अजान दी, एक गोशे में गए अंधेरे में नाफिला अदा की। एक दफा तमाम लोगों को नमाज के लिए उठाया, रिवायतों में इख्तलाफ है, बाज कहते हैं वाजिब थी बाज नाफिला नमाज थी। नमाज में हम के बाद सूरह अंबिया पढ़ी, खुदा हिफाजत फरमाए। उस आलिम बुजुर्गवार ने फरमाया सूरह अंबिया की तिलावत का मतलब यह है कि 1,24,000 पैगंबर अली इब्न अबी तालिब के मुसल्ले के पास थे। और ये मैं क्यों ना कहूं, चलिए जरा आखिरी खुतबा शाबान का, रसूल खुतबा दे रहे हैं, शाबान का आखिरी जुमा है, अली खड़े हुए कि या रसूल अल्लाह ये बताइए रमजान मुबारक में बेहतरीन अमल क्या है। जवाब दिया अल वरा अन महारिमिल्ला, हराम खुदा से बचना सबसे अफजल अमल है। एक दफा रसूल की निगाह अली के चेहरे पर पड़ी, आंखों से आंसू जारी हुए, रसूल से पूछा अली ने या रसूल अल्लाह मायूब की का, या रसूल अल्लाह क्या चीज आपको रुला रही है। रसूल खुदा ने जवाब दिया लमस्तुहल्ला मिनका फी हाजा शहर, या अली जो बुरा सलूक तुम्हारे साथ ये उम्मत करेगी वो मुझे याद आ रहा है। अली के साहिब याद करके रसूल ने गिरिया फरमाया या अली का अन्नी बेका, या अली गोया के मैं उस वक्त तेरे मुसल्ले के पास हूं। इज़न बासा इलैका अशखल वलीन वल आखरीन अखून आखिर नाकत समूद, मैं उस वक्त तेरे मुसल्ले के पास हूं जब अशखल वलीन उठेगा वो नामुराद और अपनी तलवार तेरे सर पर जर लगाएगा, तेरी दाढ़ी खून से रंगीन हो जाए। एक दफा गिरिया फरमाया और फिर ये जुमला फरमाया या अली मन सबका फकत सब बनी वमन कतलका फकत कतलनी वमन अबगज़ाका फकत अबगज़नी, या अली जिसने तुझे कत्ल किया उसने मुझे कत्ल किया। इब्ने मुल्जिम नामुराद ने वो तलवार अली के सर पर नहीं लगाई, रसूलुल्लाह के सर को जख्मी। एक दफा जरबत लगी, अली गश खाकर मस्जिद कुफा की जमीन पर गिरे, बिस्मिल्लाह व बिल्लाह व फी सबीलिल्लाह व अला मिल्लत रसूलिल्लाह, मस्जिद की मेहराब की खाक को उठाकर सर मुबारक पर डाला और ये कहा फुस्तो रब्बिल काबा, यानी क्या मतलब, मतलब मेरी जबान में सुन लीजिए, अरे दुनिया तूने अली को बड़े दुख दिए, मेरे नबी को मुझसे लिया, जहरा को मुझसे छीन लिया, वसीयत पर अमल करना पड़ा, अली ने कितने कड़वे घूंट सबर के पिए, आज अली सुकून से अहले बैत के पास जा रहा है। असहाब आए, एक दफा अली को खड़ा करना चाहा, मैं एक जुमला कहूं, देखिए
सर से खून बह रहा है ना। अली ने इफ्तार क्या किया है? दो जौ की रोटी के लुक में दो नमक मिले जरीश, जरा सा नमक। अरे खड़ा तो वो होगा ना कि जिसने इफ्तार शिकम से रोकर किया होगा, खड़े ना हो पाए मौला। एक चटाई लाई गई अंसार ने, अंसार ने अली को उस चटाई पर लिटाया। चटाई को लेकर गए, बस बस आई इससे ज्यादा नहीं पढ़ूंगा, एक जुमला कहूंगा। या अली, जब तलवार का एक जख्म लगा था ना, सहरी करके आए थे ना, आंखें खोली असहाब मौजूद थे, चटाई पर आराम से लेकर गए। मैं कहूंगा या अली जरा करबला में आओ, तुम्हारे बेटे ने कई पैरों से ना पानी पिया ना खाना खाया, चटाई न थी, अश्किया का लश्कर था, ज़ैनब उम्मे कुलसूम खेमे में थी, फौज अश्किया। सल्लल्लाहु अलैहि या बकियत अल्लाह अजरक अल्लाह अहसन लक अलअज़ाक फी मुसार जद्दिक अमीर يا فاطمة الزهراء صلى الله لك العزاء يا رسول الله صلى الله لك العزاء يا سيدة شباب أهل الجنة أحسن الله لكم العزاء صلى الله عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين अली या अली मोमिनो है डरे करार का मातम कर लो, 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 मोमिनो है डरे करार का मातम कर लो। हाँ मोहम्मद के अलम दार का मातम कर लो, मोमिनो है डरे करार का मातम कर लो, मोमिनो है डरे करार का मातम कर लो। खाक उड़ाओ के अली शेर खुदा मार गए, खाक उड़ाओ के अली शेर खुदा मार गए, बाजुए अहमद मुख्तार का मातम कर लो, मोमिनो है डरे करार का मातम।
हाय अली या अली हाय अली या अली हाय अली या अली हाय अली या अली या अली या अली मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो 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 हाँ मोहम्मद के अलम दार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो खाक उड़ाओ के अली शेर खुदा मार गए खाक उड़ाओ के अली शेर खुदा मार गए बाजुए अहमद मुख्तार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो जिसके दर से ना गया खाली सवाली कोई जिसके दर से ना गया खाली सवाली कोई उस सखी साहिब किरदार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो जो के पांचों में भी है बारह इमामों में भी है जो के पांचों में भी है बारह इमामों में भी है सारे नबियों के मदद गार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मिलके जिब्रील के उस्ताद का पुरसाद दे दो मिलके जिब्रील के उस्ताद का पुरसाद दे दो साहिबे दुलदुलो तलवार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो अपने कातिल को दिया जिसने के जामे शीरी अपने कातिल को दिया जिसने के जामे शीरी कौसरी जाम के मुख्तार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे करार का मातम कर लो मोमिनों है डरे
करार का मातम कर लो, हाँ मोहम्मद के अलम दार का मातम कर लो, मोमिनो है दरे करार का मातम कर लो, मोमिनो है दरे करार का मातम कर लो, मोमिनो है दरे करार का मातम कर लो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم، فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين، فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون، ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء
الكريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون صدق الله العلي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان من لا يموت سبحان من لا يزول ملكه سبحان من لا تخفى عليه خافية سبحان من لا تسقط ورقة إلا يعلمها بعلمه ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين يعلمه وقدره إلا بعلمه وبقدرته فسبحانه سبحانه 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 ما أعظم شأنه وأجل سلطانه اللهم صل على محمد وآله وجعلنا من عتقائك وسعداء خلقك بمغفرتك إنك أنت الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعل الله آخر اللهج مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا ابن مولاي السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الزعفاء والفقراء السلطان بالحسن
علي بن موسى رضا بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته. زعمة الإمام زمان عليه السلام. السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.